प्रकृति द्वारा बनाई गई दुनिया की सबसे गजब चीजें। नंबर 1, देखो ये दुनिया का एक ऐसा पेड़ है जिसमें पिछले 30 साल से लगातार ऐसे ही पानी निकल रहा है और ये पानी इतना ज्यादा क्लीन होता है कि इसको आराम से पिया भी जा सकता है। और सबसे गजब की बात तो ये है कि ये पानी इतनी ज्यादा क्वांटिटी में निकलता है जिसकी वजह से यहाँ का पूरा एरिया तालाब के जैसा भरा रहता है। नंबर 2, देखो इस आदमी को जंगल में एक अजीब सा पेड़ दिखता है जिसकी जड़ें बिल्कुल गुफाओं की जैसी फैली पड़ी थी और जब ये आदमी गुफा जैसी जड़ के अंदर जाता है तो वहाँ कुछ ऐसा देखने को मिलता है जिसको देखकर मैं भी हैरान था। आखिर कोई पेड़ ऐसा कैसे हो सकता है। बट उससे पहले आप ये वीडियो इंडिया से देख रहे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और जब ये आदमी पेड़ को अंदर से जाकर देखता है तो देखो ये पेड़ अंदर से बिल्कुल खोखला खोलते लाबे के जैसा लाल होता है।